सर्दी और खांसी से परेशान हैं तो 4 से 5 तुलसी के पत्ते ले लें, एक छोटा टुकड़ा अदरक का ले लें, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का ले लें, एक चुटकी हल्दी ले लें और एक लौंग ले लें, 2 काली मिर्च ले लें। सारी चीज़ों को अदरक कूटने वाले इमाम दस्ते में कूट लें और इसको छान लें और इसका जो अर्क है उसे निकाल लें। अब इसमें 1 चुटकी सेंधा नमक मिला लें, थोड़ा-सा शहद मिला लें और अच्छे से मिक्स करके इसको दिन में 3 बार लें और ऊपर से हल्का गुनगुना पानी पी लें। इससे आपको इंस्टेंट ही खाँसी और सर्दी में आराम मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए तो